Good morning. We are from PMC JNV Rakoli, Mohali. Our team has 5 members. I am Saksham. I'm Girish. I'm Deepika. I'm Divanshu. I'm Raymond. We have made this project for Viksit Bharat Buildathon 2025. As we have analyzed the serious problem of fire accidents in our household, so we have prepared this model to demonstrate the solution of this problem. जैसे कि आप देख सकते हैं, हमने यहाँ पे शॉप, इंडस्ट्रीज, हाउस होल्ड और कुछ ग्रीनरीज बनाई हुई है। जैसे कि आजकल घर में शॉर्ट सर्किट, इलेक्ट्रिसिटी शॉर्ट सर्किट होने से और एलपीजी गैस छोड़ देते तो आग लग जाती है, तो उससे बचाव करने के लिए हमने ये मॉडल बनाया है। हमने इस मॉडल में आर्डिनो बोर्ड और बजर उसके साथ बजर को कनेक्ट करके और स्मोक डिटेक्टर को कनेक्ट किया है, जिससे हमें पता चल सके कि किस घर में आग लगी है। बैटरी और बजर लगा रखे हैं और जैसे ही आग लगी वो हमारा सेंसर डिटेक्ट करके और हमारे बजर से साउंड निकलेगी। देख रहे हैं स्मोक को हमारा सेंसर डिटेक्ट करके बजर बजने लग गया है। जो बजर बजेगा उससे पता चल जाएगा कि फायर ब्रिगेड को पता चल जाएगा कि यहाँ पर आग लगी है, इसलिए वो जल्द से जल्द पहुँच जाएगी। इससे कम नुकसान होगा। धन्यवाद।